हेलो एवरीवन, हाउ आर यू ऑल? आई होप यू ऑल आर फाइन. फर्स्ट ऑफ ऑल, हैप्पी न्यू ईयर टू ऑल ऑफ यू. सो टुडे आई एम गोइंग टू स्टार्ट अवर सेकेंड पार्ट ऑफ ICSE बायोलॉजी एंडोक्राइन सिस्टम. आई हैव ऑलरेडी एक्सप्लेन एंड अपलोडेड पार्ट वन ऑफ दिस चैप्टर. इफ़ यू डिडंट हैव वॉच दैट वीडियो, सो प्लीज़ मस्ट वॉच पार्ट वन. आफ्टर दैट यू विल अंडरस्टैंड दिस वीडियो बेटर. ओके, नाउ लेट्स स्टार्ट द वीडियो. टुडे वी विल डिस्कस अबाउट एंडोक्राइन ग्लैंड्स. Okay, so as you can see in this diagram, the different location of different types of endocrine glands. First of all, the first gland we will talk about, pineal gland. Second one is parathyroid glands, pituitary gland, thyroid gland, adrenal gland, pancreas, ovary in female and testes in male. So pineal gland is located inside CNS, means central nervous system, in brain. And this pineal gland produces a secretion hormone that is known as melatonin. Second one is pituitary gland. Pituitary gland is called master gland because this gland controls all the parts, all the different types of glands in our body. So this glands control the function, this gland regulate the activities of other glands. Okay, so this glands also located in the CNS, nervous system, central nervous system or brain. This gland produces different types of hormones, ACTH, TSH, FSH, LH, ADH and oxytocin. Third one is thyroid gland. Thyroid gland produces thyroxine and calcitonin. It produces it located in neck region. And next one is parathyroid gland. It produces parathyroid hormone. Located in the behind thyroid gland. This gland located behind the thyroid gland. Next one is pancreas. Pancreas secrete insulin and glucagon. This gland located upside the stomach. Okay, next one is adrenal gland. Adrenal gland is the gland that located above the kidney. This is a cap-like structure on the kidney. This gland produces mineral corticoids, glucocorticoids, adrenaline and non-adrenaline. Okay, so ovary. In female, ovary is found and this produces estrogen and progesterone. In male, testes is found and this produces testosterone. Okay, we will talk in detail about all these glands. So let's start with thyroid gland. Okay, thyroid gland is a large endocrine gland. So हमारे body में सबसे बड़ी जो gland है वो thyroid gland होती है. Neck region में ये present होती है, हमारे voice box के just below ये present होती है और विंड पाइप के इन सामने प्रेजेंट होती है. विंड पाइप हमारे बॉडी में, इस नेक रीजन में दो पाइप होती है ना, ओसोफेगस और विंड पाइप. सो विंड पाइप के जस्ट अबव ये सामने ये प्रेजेंट होती हैं और इसमें दो लोब्स होते हैं दोनों साइड में. और ये दो लोब्स जो होते हैं वो कनेक्टेड होते हैं टिशू से और इस टिशू को हम बोलते हैं इस्थमस. तो थायराइड ग्लैंड हैज़ अ रिच ब्लड सप्लाई. थायराइड ग्लैंड का काम क्या है, ये बहुत ज़्यादा ब्लड सप्लाई में ये सिक्रीशन करता है अपना. और थायराइड ग्लैंड लार्ज अमाउंट ऑफ हार्मोन्स को सिक्रीट करता है शॉर्ट पीरियड टाइम ऑफ टाइम में. अपना लार्ज अमाउंट ऑफ ये हार्मोन सिक्रीट करता है, मीन्स कम टाइम में ये बहुत सारे हार्मोन्स को सिक्रीट कर देता है ना. दिस इज़ द पिक्चर, फाइन डाइग्राम ऑफ thyroid gland. This is larynx, which is also known as voice box, and this one is thyroid glands. And this thyroid gland is connected with a mass of cell tissues that is known as isthmus, and this is known as trachea or windpipe. So hamare jo glands hoti hain, thyroid gland jo hoti hain, wo surrounded hoti hain फोर स्मॉल पैराथायराइड ग्लैंड से ये सराउंडेड होती हैं. आप देख सकते हैं यहाँ पे ये थायराइड ग्लैंड है, इसका जस्ट बिहाइंड यहाँ पे ये छोटी छोटी ग्लैंड्स है, दैट इज़ नोन एज पैराथायराइड ग्लैंड्स. ऑलराइट, और
ये पोस्टीरियर सरफेस पे, थायराइड ग्लैंड के पोस्टीरियर सरफेस पे ये एम्बेडेड होती है। एंटीरियर मीन्स सामने, दिस रीजन इज नोन एज पोस्टीरियर रीजन। एंड बिहाइंड दिस रीजन इज नोन एज पोस्टीरियर सरफेस। ओके, सो सामने वाला जो पार्ट होता है दैट इज़ नोन एज एंटीरियर सरफेस, और उसके पीछे वाला जो पार्ट होता है उसको हम पोस्टीरियर सरफेस बोलते हैं। तो थायराइड ग्लैंड जो है उसके दो हार्मोन सिक्रेट करते हैं, फर्स्ट वन इज थायरोक्सिन एंड कैल्सिटोनिन। ओके, सो थायरोक्सिन इज वेरी थायरोक्सिन एंड कैल्सिटोनिन बोथ आर वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अवर बॉडी। सो लेट्स डिस्कस अबाउट द फंक्शन ऑफ थायरोक्सिन। थायरोक्सिन जो होता है वो हमारी सेलुलर ऑक्सीडेशन रिजल्टिंग मेटाबॉलिज्म को ये कंट्रोल करता है ना, ज़्यादा से ज़्यादा एनर्जी प्रोडक्शन में ये रेगुलेशन करता है, बॉडी टेम्परेचर को ये मेंटेन करता है, और ये हमारी बॉडी की ग्रोथ और डेवलपमेंट को कंट्रोल करता है, रेगुलेट करता है, हमारा मेंटल डेवलपमेंट कंट्रोल करता है, और ये हमारे नर्वस सिस्टम की एक्टिविटी को भी रेगुलेट करता है। और अगर इसमें अगर हमारी बॉडी में थायरोक्सिन का अंडर सिक्रेशन हो या ओवर सिक्रेशन हो, तो दोनों ये हमारी बॉडी के लिए एक एबनॉर्मल कंडीशन ये अकर करते हैं, या हम बोल सकते हैं कि डिफरेंट काइंड्स ऑफ डिसीजेज इसके वजह से अकर होते हैं हमारी बॉडी में। ओके, सो अगर हमारी बॉडी में अंडर सिक्रेशन होता है थायरोक्सिन हार्मोन का, मींस अंडर सिक्रेशन मींस हमारी बॉडी में अगर कम सिक्रेट होगा थायरोक्सिन हार्मोन, तो उससे क्या होगा कि ये प्रॉब्लम अकर होती है। फर्स्ट वन इज सिंपल गोइटर। सिंपल गोइटर एज यू कैन सी इन दिस डायग्राम कि सिंपल गोइटर में क्या होगा कि थायराइड ग्लैंड जो होती है वो एडल्ट में बड़ी हो जाती है, स्वेलिंग नेक में हमें स्वेलिंग दिखती है ना। और इसमें क्या होगा कि थायरोक्सिन हार्मोन जब हमारी बॉडी में इनसफिशियंट होगा, तो ये हमारे आयोडीन, और इसका रीज़न क्या है किस वजह से थायरोक्सिन हार्मोन हमारी बॉडी में कम सिक्रीट होता है, तो हमारी डाइट में अगर आयोडीन की कमी होगी तो उसके वजह से थायरोक्सिन हार्मोन का सिक्रेशन कम होता है। तो इस कंडीशन में, सिंपल गोइटर की कंडीशन में, हमें ज़्यादा से ज़्यादा आयोडीन खाना चाहिए, आयोडीन सॉल्ट खाना चाहिए, राइस सॉल्ट खाना चाहिए। तो सिंपल गोइटर जो है वो जनरली हिली एरियाज़ में जो लोग रहते हैं उनमें पाया जाता है, क्योंकि वहाँ हिली एरियाज़ की जो सॉइल होती है उसमें आयोडीन की कमी होती है ना। तो इसीलिए वहाँ की जो क्रॉप्स होती हैं, फूड क्रॉप्स होती हैं, उनमें आयोडीन कम होता है, और आयोडीन कम होगा तो हमारी बॉडी में थायरोक्सिन की कमी होगी, और जिसके वजह से सिंपल गोइटर होती है। नेक्स्ट डिसीज इज एबनॉर्मलिटीज इज क्रिटिनिज्म। क्रिटिनिज्म जो है वो हमारे अगर हमारी डिजेनरेशन थायराइड ग्लैंड की डिफेक्ट, थायराइड ग्लैंड में कोई डिफेक्ट आ जाता है, जैसे उस थायराइड ग्लैंड अच्छे से डेवलप नहीं हो पा रही है, तो इस कंडीशन में क्रिटिनिज्म हो जाती है। एंड ये जो कंडीशन है ये बच्चों में देखी जाती है, बच्चे जो हैं वो उनकी इस कंडीशन में, क्रिटिनिज्म में क्या होता है कि बच्चे की ग्रोथ रुक जाती है, उनकी फिंगर्स जो है वो बहुत शॉर्ट रह जाती हैं, बोन्स और टीथ डिफॉर्म हो जाते हैं, यानी उनकी बोन्स हैं और टीथ हैं वो अच्छे से ग्रो नहीं कर पाते, और एब्डोमेन जो है उनका बेली जो है वो बाहर निकल जाता है, बट उनके जो स्केलेटल सिस्टम है वो पूरा दिखने लगता है, और स्किन रफ हो जाती है, ड्राई हो जाती है, हेयर ग्रोथ बहुत कम होती है, मेंटल रिटार्डेशन हो जाती है, मेंटल रिटार्डेशन में उसका दिमाग बहुत वीक हो जाता है। थर्ड वन इज़ मिक्सोएडेमा। मिक्सोएडेमा में ये, इसको हम हाइपोथायरॉयडिज्म भी बोल सकते हैं, एडल्ट में ये होता है। इसमें क्या होगा, फेशियल टिश्यू जो है, हमारी फेस की जो मसल्स है, फेस की जो टिश्यूज़ हो जाती हैं उसमें स्वेलिंग आ जाती है, और पफी स्ट्रक्चर दिखता है फेस का, एज यू कैन सी इन दिस डायग्राम, यहाँ पे ये स्वेलिंग है, ये स्वेलिंग है ना, तो फेशियल टिश्यूज़ में ये स्वेलिंग कॉज करती है। इसका अदर सिंपल सिम्टम्स है कि ये हार्ट रेट स्लो होती है, लो बॉडी टेम्परेचर है, और कोल्ड ड्राई हेयर और स्किन, मस्कुलर वीकनेस, जनरल लेथार्जी, एलर्जी, ये सारी प्रॉब्लम्स मिक्सोएडेमा में होती है ना। सो थायरोक्सिन का अगर अंडर सिक्रेशन होगा सो हमारी बॉडी में उसकी वजह से तीन टाइप के डिसऑर्डर्स हो सकते हैं। फर्स्ट वन इज सिंपल गोइटर, सेकेंड वन इज क्रिटिनिज्म, थर्ड वन इज मिक्सोएडेमा। ऑलराइट, सो अगर ओवर सिक्रेशन होगा हमारी बॉडी में, ओवर सिक्रेशन इज़ ऑल्सो नोन एज हाइपरथायरॉयडिज्म। ओवर सिक्रेशन में
मीन्स अगर हमारी बॉडी में थायरॉक्सिन बहुत ज़्यादा सिक्रीट हो गया तो उसके वजह से कॉज होती है एक्सोथैल्मिक गॉइटर। इसमें क्या होगा कि इसमें मेटाबॉलिक रेट तो बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाती है, हार्ट बीट रेट इंक्रीज हो जाती है ना, शॉर्ट ब्रेथिंग रेट शॉर्ट हो जाती है, तो ये सारी प्रॉब्लम्स है। तो एक ये सारा हो गया अंडर सिक्रीशन में सिंपल गॉइटर, क्यूटिनिज्म, मिक्सोएडिमा और ओवर सिक्रीशन में एक्सोथैल्मिक गॉइटर। ठीक, सेकेंड हार्मोन ऑफ थायरॉयड ग्लैंड इज कैल्सिटोनिन। सो कैल्सिटोनिन इज नॉट इंक्लूडेड इन द इनर सिलेबस, बट देयर आर टू फंक्शंस ऑफ दिस हार्मोन। फर्स्ट वन इज इट रेगुलेट्स ब्लड कैल्शियम एंड फॉस्फेट लेवल्स इन द ब्लड। एज यू कैन सी द नेम ऑफ दिस हार्मोन कैल्सिटोनिन, कैल्सी मीन्स कैल्शियम, तो ये हमारी ब्लड में कैल्शियम और फॉस्फेट के लेवल को रेगुलेट करता है, हमारी बॉडी में बोन्स में कैल्शियम रिलीज करता है, एब्जॉर्प्शन क्रिएट करता है, ज़्यादा से ज़्यादा हमारी बोन्स कैल्शियम कैल्सिफाइड हो। ओके ऑल राइट, सो इन दिस इन नेक्स्ट वीडियो वी विल टॉक अबाउट एड्रेनल ग्लैंड्स। ऑल राइट, सो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब माई चैनल। Take care. Bye-bye.